बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अबू हसन की तरफ से आप तमाम दोस्त अहबाब को आज मुस्लिम टीचर में खुशामदीद कहता हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम प्यारे नाजरीन अल्लाह की रहमत और फजल से खैर आफियत से होंगे। जिन हजरात को अक्सर व बेशतर खांसी की शिकायत रहती हो और किसी भी दवाई और इलाज से इफाका होता दिखाई ना देता हो, तो उसके लिए आप लहसुन के 2 जवे ले लें। इनको छीलकर छोटे छोटे पीस बना लें, गोया कि वो छोटी छोटी टैबलेट्स या गोलियां बन जाएंगी। अगर आप पाकिस्तान, इंडिया वगैरह से हैं जहां उमूमन छोटे किस्म के लहसुन मिलते हैं, तो उसके आप 2 जवे ले लें। और अगर आपके मुल्क या शहर में बड़े किस्म का लहसुन हो तो उसका एक ही जवा काफ़ी होगा। आपने उन तमाम टुकड़ों को गोली की तरह खाना है पानी के साथ, लेकिन ये सब खाने से पहले उस पर पढ़ना क्या है वो ज़रा गौर से नोट फरमा लें। आपने इन तमाम टुकड़ों पर आयत करीमा पढ़नी है जो कि है ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ये 11 मरतबा पढ़ना है और अव्वल आखिर एक एक मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है, ठीक है। अब ये दम करने के बाद एक एक करके गोली की तरह पानी के साथ आप ये निगल जाएं। ये ऐसी ज़बरदस्त चीज़ है कि किसी भी किस्म की खांसी हो वो ठहरेगी नहीं। या आपके सीने में जलन हो या खराश हो तो उसके लिए भी बहुत मुजर्रब और मुफीद है। बल्कि यहाँ तक मेरे हजरत फरमाते हैं कि हर बीमारी के लिए ये इलाज है। फरमाते हैं कि अगर आप सेहतमंद भी हैं तो आप ऊपर बताया हुआ नुस्खा दम करके रोज़ ये चीज़ें फाँक लिया करें। कई लोग छालिया, पान, गुटके खा खा कर अपने दांत और मुंह खराब कर लेते हैं। सिगरेट पी पी कर अपने फेफड़े तक जला देते हैं। तो रोजाना इसकी आदत बना लें। वैसे भी आजकल मौसमी बीमारियां फैली हुई हैं, कोरोना का मर्ज भी फैला हुआ है। तो अगर आप आज का ये अमल, जिनको खांसी नहीं भी है वो भी ये अमल करें, तो जो बीमार हैं वो सेहतमंद हो जाएंगे और आपका खून बिल्कुल साफ सुथरा हो जाएगा और जिस्म की हर चीज़ नॉर्मल चलेगी। और जो सेहतमंद हैं वो मज़ीद सेहतमंद रहेंगे और कभी बीमार नहीं होंगे। तो ये ऐसा ज़बरदस्त नुस्खा है, गोया हर बीमारी का इलाज अल्लाह ने लहसुन में रखा है। और एक हदीस का भी मफहूम है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मेरे पास फरिश्ते ना आते तो मैं लहसुन खाने का हुक्म देता। बाकी जिसको खांसी के हवाले से करना हो वो 11 दिन ये अमल पाबंदी से कर लें। काली खांसी हो, सफ़ेद खांसी हो, जैसी भी खांसी होगी वो इंशाअल्लाह बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और मैं भी दिल से दुआ करता हूँ। तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आने पर वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्त आपके साथ लाजमी शेयर कीजिएगा। क्या मालूम आपके शेयर से ये बात किसी के दिल में उतर जाए। तो इसी के साथ दीजिए मुझे इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।